हर रोज की तरह मैं अपनी छत पर आकर अपने कबूतरों का लोफ्ट खोल देता हूँ और मेरे सारे कबूतर बाहर आ जाते हैं। मेरे कबूतर बहुत ज्यादा प्यासे थे, इसीलिए मैं अपने कबूतरों को पानी भरकर रख देता हूँ। फिर मैं अपने फैंसी कबूतरों को देखने लगता हूँ, जिन्हें मैं कुछ दिन पहले खरीद कर लाया था। ये है मेल और ये है फीमेल, और इनका जोड़ा अभी तक नहीं लगा है। आज मैं इनका जोड़ा लगाऊंगा, इसीलिए मैं इन्हें एक साथ बंद कर देता हूँ। फिर मेरा छोटा भाई छत पर रोटी लेकर आ जाता है और मैं अपने कबूतरों को रोटी चूर कर खिलाने लगता हूँ। मेरे कबूतर बहुत ही मजे के साथ रोटी खा रहे थे।